أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. صدق اللہ العظیم. محترم بھائیو، دوست بزرگو، سورہ فاتحہ کا یہ درس ہے. اس سے پہلے درس میں تین آیتوں کی تفسیر مکمل ہوئی اور چوتھی آیت کا درس چل رہا تھا. ایاک نعبد و ایاک نستعین. اللہ جل شانہ فرماتے ہیں کہ بندے اپنی نمازوں میں اور اپنی دعاؤں میں جو یہ پڑھتے ہیں، ایاک نعبد و ایاک نستعین، اس کا مطلب کہ اے ہمارے رب، ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں اور تجھ ہی سے مدد مانگتے ہیں. عربی زبان کا قاعدہ ویسے تو ایسا ہے، عربی زبان کے قاعدے کے حساب سے تو نعبد ایاک نستعین ایاک ہونا چاہیے تھا، لیکن کبھی کبھی عربی میں یہ شروع میں لاتے ہیں اور نعبدو اور نستعینو پیچھے لاتے ہیں، تو اس سے ایک چیز چاہی جاتی ہوتی ہے، معنی کے اندر تھوڑا سا بدلاؤ چاہا جاتا ہے، اس لیے ایاک کو پہلے لایا جاتا ہے. عربی گرامر کے حساب سے اس کو مفعول کہتے ہیں، کہ مفعول کو مقدم کیا گیا اور فعل اور فاعل کو پیچھا کیا گیا. ایسا کیوں کیا جاتا ہے؟ اس لیے کہ جب مفعول کو مقدم کیا جاتا ہے، پہلے لایا جاتا ہے، جیسے یہاں ایاک پہلے لایا گیا، وایاک پہلے لایا گیا، تو اس کا مطلب ہوتا ہے کہ ہم تیری ہی، تیری ہی، یہ جو ہی ترجمہ ہم کرتے ہیں نا، کہ صرف تیری عبادت کرتے ہیں اور ہم صرف تجھ سے مدد مانگتے ہیں، یہ معنی اس سے ملا، ایاک کو پہلے لایا اس سے. اور اس آیت کریمہ میں ہمیں یہ پیغام دیا جا رہا ہے کہ ہم عبادت صرف اللہ جل شانہ کی کریں گے. اور عبادت کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ عبادت کا مطلب صرف نماز، صرف روزہ، صرف تلاوت، صرف ذکر نہیں ہے. یہ عبادت ہے لیکن عبادت کے چند حصے ہیں، ورنہ عبادت کا لفظ تو جس کو ہم صحیح ترجمہ تو اردو میں نہیں کر سکتے، لیکن اتنا کہہ سکتے ہیں کہ لفظ عبادت کا مطلب ایسا ہی ہے جیسا کہ غلامی، کہ اللہ ہم مکمل تیرے غلامی میں ہیں، جو تیرا حکم ہوگا ہم اسی کو مانیں گے، تیرا جو حکم ہے اس کے ہم خلاف ورزی بالکل نہیں کریں گے. یہ مطلب ہے ایاک نعبد، ہر تیرا حکم ہم ہر حال میں مانیں گے. تو یہ پیغام دیا جا رہا ہے کہ ہم اپنی زندگی اس پر لائے کہ اللہ تیرا جو بھی حکم ہوگا، چاہے وہ عبادتوں کے تعلق سے حکم ہے، یا گھریلو زندگی گزارنے کے تعلق سے کوئی حکم ہے، یا اپنے لین دین اور اپنے کاروبار، اپنے بزنس کے تعلق سے اللہ کا کوئی حکم ہے، یا پھر ویوہار اور اخلاق کے تعلق سے اللہ کا کوئی حکم ہے، چاہے ہماری ویکتیگت زندگی کے تعلق سے اللہ کا کوئی حکم ہے، یا ساموہک زندگی میں اللہ کا کوئی حکم ہے، کہ اللہ ہم تیرے ہر حکم کو مانیں گے، اسی کے مطابق چلیں گے، یعنی فرما برداری صرف اللہ کی، اس میں یہ چاہا جا رہا ہے. اب اگر کوئی یہ کہے کہ بھئی ہمیں تو یہ بھی کہا گیا ہے کہ ماں باپ کی بھی بات مانو، ماں باپ کی فرما برداری کرو، اپنے امیر کی فرما برداری کرو، بڑوں کا کہنا مانو، یہ بھی کہا گیا ہے، تو اس کا جواب یہ ہے کہ ماں باپ کی فرما برداری، اسی طرح سے بیوی کے لیے شوہر کی فرما برداری، اور چھوٹوں کے لیے بڑوں کی اور وڈیلوں کی فرما برداری، قوم کے لیے اپنے امیر کی اور اپنے صدر کی فرما برداری، یہ سب اس لیے ہے کہ یہ اللہ نے حکم دیا ہے، یہ سب اس لیے ہے. اور اس کا بھی ایک کرائیٹیریا ہے، ماں باپ کی بات، امیر کی بات، بڑوں کی بات، شوہر کی بات، یہ کب تک مانی جائے گی؟ جب تک کہ وہ اللہ کے کسی حکم کے خلاف کوئی حکم نہ دے.
इसलिए आप देखें कि कुरान करीम में जिस जगह अमीरों का बात मानने की बात कही गई है, अति अल्लाह व अति और रसूला व उलिल अम्र मिनकुम, कि तुम कहां मानो अल्लाह का, फरमाबरदारी करो अल्लाह की और फरमाबरदारी करो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम की और अपने में से बड़ों की। तो यहां भी मुफस्सिरीन ने बात लिखी हुई है कि फरमाबरदारी अपने बड़ों की, अमीरों की, जो सदर है, अमीर है, उस सदर और अमीर की और माँ बाप की और शोहर की वगैरह, तभी है जबकि वो कोई हुक्म ऐसा दे जो अल्लाह के हुक्म के खिलाफ ना हो। इसलिए हदीस पाक में इसकी तशरीह की गई। हदीस पाक में ला ताअत लि मखलूक इन फी मासियत अल खालिक औ कमा काल, अल्लाह की नाफरमानी हो रही हो वहां किसी मखलूक की बात नहीं मानी जाएगी। यानी जो हुक्म ऐसा दिया जा रहा है जिसमें अल्लाह की नाफरमानी है तो फिर वो बात नहीं मानी जाएगी। और कुरान ने भी उसको जिक्र कर दिया शुरू में, सहाबा किराम रज़ी अल्लाह अन्हुम अजमाइन, जिस वक्त इस्लाम आया और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस्लाम का पैगाम मक्के में फैलाया, उस वक्त ऐसा मंजर था कि खानदान में से एक आदमी मुसलमान हो गया है, घर में दूसरे लोग मुसलमान नहीं है, वो लोग उस पर फोर्स कर रहे हैं, माँ बाप है तो वो फोर्स कर रहे हैं कि भाई तू छोड़ दे, हमारी बात मान। यहाँ तक के हज़रत साद रज़ी अल्लाह अन्हु की बारे में है कि जब वो मुसलमान हो गए तो उनकी वालदा ने उन्हें बहुत कहा कि भाई तू ये नया दिन इख्तियार कर लिया है, पिछले दिन में वापस आ जा, नहीं आएगा तो मैं खाना छोड़ दूंगी। खाना छोड़ भी दिया, वो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आए कि या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं इस्लाम कबूल कर चुका हूँ, मेरे दिल में इस्लाम के बारे में कोई शक व शुबा नहीं है, लेकिन दूसरी तरफ मेरी वालिदा का यह हाल है, मेरी माँ मुझे बार बार इसरार कर रही है, यहाँ तक के खाना भी छोड़ दिया है, अब मैं क्या करूँ। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खामोश रहे, यहाँ तक के अल्लाह की तरफ से उनको जवाब दिया गया। और कुरान में वो आयत भी मौजूद है कि हमने इंसानों को वसीयत की है अल्लाह का हुक्म मानने की और माँ बाप का हुक्म मानने की भी, लेकिन वह इन जाहदा का आला अंतुश्र कभी, इस किस्म के अल्फाज आयत के, लेकिन अगर वो कोशिश करे कि तू अल्लाह के साथ शिर्क कर या अल्लाह के कोई किसी हुक्म की नाफरमानी कर, तो फिर उसमें उनकी बात नहीं मानी जाएगी। तो इसलिए यहाँ पर यह कहा गया कि अल्लाह हम तेरी ही इबादत करेंगे, यानी अल्लाह हम सिर्फ बात तेरी ही मानेंगे, तेरी पूरी इताअत करेंगे, जहां कहीं भी कोई भी मौका आया तेरी ही इताअत करेंगे। अब एक सवाल ये है कि हम देखते हैं यहाँ तो हमने पढ़ लिया कुरान करीम में, इसकी तफसीर के दर्स में सुना, बयान में सुन लिया, तो उस वक्त तो हमारा जज्बा हो जाता है कि भाई हम अल्लाह की इताअत करेंगे, सारी चीज़ों में अल्लाह ही का हुक्म मानेंगे। लेकिन जब बाहर जाके देखते हैं तो बाहर दुनिया का हाल क्या है, यानी शरीयत के अहकाम पर अमल करना पल पल मुश्किल होता चला जा रहा है। मार्केट देखो तो पूरा सूद के साथ चल रहा है, झूठ के साथ चल रहा है, रिश्वत के साथ चल रहा है, कोई काम बगैर रिश्वत के हो नहीं पा रहा, नहीं चाह रहा। जो बंदा गवर्नमेंट सर्वेंट है वो नहीं चाह रहा कि मैं रिश्वत नहीं ले रहा हूं, लेकिन नीचे और ऊपर से दोनों तरफ से प्रेशर है, अब ना ले तो वो उसकी जान चली जाए, ऐसे खतरे हैं। ऐसे हर चीज के अंदर वो माशरत में चाहता है कि घरेलू जिंदगी में मैं इस तरह से बरतू, लेकिन एक तरफ से माँ बाप का प्रेशर है, एक तरफ से बीवी का प्रेशर है, एक तरफ से भाइयों का प्रेशर है, यानी वो शरीयत के अहकाम पर अमल करना चाहता है लेकिन मुश्किल से मुश्किल होता चला जा रहा है। तो क्या करें, ये कह के छोड़ तो नहीं सकते कि भाई अब तो नहीं हो सकता, ये बातें पहले जमाने के लिए ही सूट करती थी, अब ये सूट नहीं करती, अब तो जो कुछ हो गया ठीक है बाकी नहीं, ऐसा कह के छोड़ थोड़ी ना सकते हैं। इसीलिए आगे इसका जवाब दिया गया, वही या का नस्ताइन, अल्लाह हम मदद भी तुझी से मांगते हैं, हमें मुकम्मल तेरी इताअत करनी है, हम मुकम्मल तेरी इताअत करेंगे, लेकिन वो मुकम्मल इताअत कैसे हो सकेगी, अल्लाह ही के सामने मांगे कि अल्लाह ऐसे खतरनाक माहौल में भी मेरे लिए 100% दीन पर चलने के लिए माहौल को अल्लाह तू ही साजगार फरमा, अल्लाह ही से मांगे। और एक मरतबा नहीं कि कभी रमजान में मौका मिल गया तो ताक रातों में या बड़ी रात के अंदर बैठकर दुआ मांग लेंगे कि अल्लाह मुश्किल हो रहा है मामला, दीन पर चलना आसान कर दे, एक मरतबा नहीं, हर हर दिन भी नहीं, ये सूरह फातिहा हर नमाज के अंदर हर सूरत में पढ़ी जा रही है,
یعنی ہمیں پیغام دیا جا رہا ہے کہ بار بار یہ دعا اللہ سے مانگے کہ اللہ دین پر چلنا ہمارے لیے آسان کر دے، کہ اللہ میں 100% چاہتا ہوں، میں اندر سے پکا تیار ہوں کہ میں معاملات کو بالکل شریعت کے مطابق لاؤں گا، 100% صحیح لین دین کروں گا، میں اپنی گھریلو زندگی بالکل شریعت کے مطابق کروں گا، میں اپنی زبان کی بالکل حفاظت کروں گا، آنکھوں کی حفاظت کروں گا میں، لیکن یہ اللہ مشکل ہوتا چلا جا رہا ہے، میں تجھی سے مدد مانگتا ہوں کہ تو میرے لیے آسان کر دے۔ اس لیے اس آیت میں پیغام دیا گیا ہے کہ ہم اپنے دل سے یہ عزم اور ارادہ کریں کہ ہم ہر چیز میں اللہ کے حکم کی اطاعت کریں گے، اور ساتھ ساتھ میں اس تک پہنچنے کا راستہ بھی اس آیت میں دکھایا گیا کہ ہم ہر ہر چیز میں اللہ کے سامنے مانگے، مدد مانگے اللہ سے ہر چھوٹی بڑی بات میں۔ حدیث میں تو یہاں تک کہا گیا کہ اگر تمہارے جوتے کا تسمہ ٹوٹ گیا ہے وہ بھی اللہ سے مانگو، تمہارا کوڑا ٹوٹ گیا ہے، اس زمانے میں عام طور سے وہ کوڑا کوئی مارنے کے لیے استعمال نہیں ہوتا تھا، وہ جانوروں، ان کی سواریاں جانوروں پر ہوتی تھی، جانور کو سیدھا چلانے کے لیے، جیسے یہاں ابھی کچھ سالوں پہلے دیکھا تھا ہم نے کوئی بیل گاڑیاں چلتی تھی تو ایک چھوٹی سی لکڑی رکھتے تھے، اس کو کہتے تھے بھائی سیدھا چل دو، سیدھا چلتا ہو جاتا۔ اس کی جگہ ہم آج کہہ سکتے کہ ہماری گاڑی کی چابی یا ہمارا پیٹرول یا ایسی کوئی بھی چیز جو ہماری سواری میں مدد کر سکتی ہے، اس میں بھی کوئی خرابی آ گئی اللہ ہی سے مانگے، جوتے کا تسمہ ٹوٹ گیا اللہ سے مانگو، ہر ہر چیز اللہ سے مانگو، اور اس میں بڑا فائدہ بھی ہے۔ اس میں بڑا فائدہ یہ ہے کہ اللہ سے بار بار مانگتے رہنے میں اپنی محتاجگی کا احساس ہوتا ہے اور اللہ سے تعلق بنتا ہے، اللہ سے تعلق مضبوط سے مضبوط بنتا چلا جاتا ہے۔ ہم دیکھتے ہیں بزرگان دین کا جو اللہ سے تعلق ہوتا ہے وہ کیوں ہوتا ہے، اس لیے کہ وہ بار بار اللہ کی طرف متوجہ ہوتے ہیں، بار بار اللہ کی طرف رجوع کرتے ہیں، اس لیے ان کا تعلق بنتا چلا جاتا ہے اور اللہ کی طرف سے دین پر چلنے کے لیے مدد ملتی چلی جاتی ہے، اور وہ بھی اسی ماحول میں، وہ بھی اسی 2019 میں، وہ بھی اسی ہندوستان میں، وہ دین پر 100% چلتے چلے جاتے ہیں کوشش کے ساتھ، اس لیے کہ اللہ کی طرف سے مدد ملتی چلی جاتی ہے، اور وہ مدد کب ملتی ہے جب بندہ بار بار اللہ کے سامنے اس کو مانگتا رہے۔ آگے اللہ جل شانہ فرماتے اہدنا الصراط المستقیم، کہ ہمیں صراط مستقیم پر چلا دیجئے، یہ اس آیت کا ترجمہ ہے کہ ہمیں صراط مستقیم پر چلا دیجئے۔ پھر صراط الذین انعمت علیہم، ان لوگوں کے راستے پر جس پر چلنے کی وجہ سے تو نے ان لوگوں پر انعام کیا، غیر المغضوب علیہم، ان لوگوں کے راستے پر نہیں جن پر تیرا غضب نازل ہوا، ولا الضالین، اور ان لوگوں کے راستے پر بھی نہیں جو گمراہ ہو گئے۔ تو یا اللہ ہمیں سیدھے راستے پر، صراط مستقیم پر چلا دیجئے۔ پھر صراط مستقیم کی تشریح اور صراط مستقیم کیا ہے اس کی تھوڑی سی ڈیٹیل آگے خود بیان فرما دی کہ ان لوگوں کا راستہ جس پر چلنے کی وجہ سے اللہ تو نے ان پر انعام کیا، یعنی وہ سیدھا راستہ چلے گئے، منزل تک پہنچ گئے، تیرا انعام ان پر ہو گیا، ایسے لوگوں کے راستے پر چلا، ایسے لوگوں کے راستے پر نہیں جو سیدھے راستے پر چلنے کی کوشش کرنے گئے تھے اور اپنی طرف سے چیزیں بڑھا دی اور گمراہی کی طرف چلے گئے، یا انہوں نے تیرے سیدھے راستے کو بدل دیا اور اتنا بدل دیا کہ پوری شریعت بدل کے رکھ دی اور تیرا غضب ان پر نازل ہو گیا، ایسوں کے راستے پر نہیں بلکہ ان لوگوں کے راستے پر جو چلتے چلتے منزل تک پہنچ گئے، تیرا انعام ان پر ہو گیا اور اس کی وجہ سے تو ان سے راضی ہو گیا، ایسے لوگوں کے راستے پر چلانا۔ اس میں ہدایت مانگی گئی ہے، ہدایت، ہدایت کیا ہوتی ہے؟ ہدایت کی دو قسمیں اور دو پرکار ہیں۔ ایک تو ہدایت، ہم ہدایت عربی زبان کا شبد ہے، ہم بار بار بولتے ہیں، اس لیے کبھی یہ شبد بار بار سننے اور بولنے کی وجہ سے ہم لوگوں کے اندر صحیح معنی میں رہتا نہیں ہے، اور ہر جگہ وہ جیسا موقع ہو اس موقع سے ہم بولنا شروع کر دیتے ہیں۔ حالانکہ لفظ ہدایت عربی زبان کا لفظ ہے، اس کا مطلب ہوتا ہے کہ راستہ دکھانا، راستہ دکھانا۔ اب جیسے میں یہاں سے باہر نکلا اور کوئی مولوی صاحب آئے ہوئے ہیں باہر سے، جو مدرسے کے سفیر حضرات آتے ہیں، ایسے کوئی مولوی صاحب مجھے باہر ملے، انہوں نے مجھ سے کہا کہ بھائی مجھے پانپور کی بلال مسجد میں جانا ہے، تو میں ان کو ایک تو یہاں سے راستہ دکھا دوں، بھائی آپ یہاں سے جائیں اور اس کالونی سے باہر نکلے، باہر ہائی وے آئے گا، وہاں سے آپ سیدھے سیدھے جائیں گے، ایک چار رستے آئیں گے، پھر دوسرے چار رستے آئیں گے، وہاں سے لیفٹ مڑ جائے، اس طرح سے
यहाँ तक कि आप अपनी मंजिल तक पहुंच जाएंगे, ये मैंने उनको रास्ता दिखाया। तो अरबी के जो लफ्ज हिदायत है उसके हिसाब से ऐसा कहा जाएगा कि मैंने उनको रास्ते की हिदायत की। एक मतलब यह है हिदायत, एक प्रकार हिदायत की यह है। दूसरा प्रकार यह है कि मैंने कहा कि भाई ऐसा करो, आप मेरे साथ बैठ जाओ स्कूटर पर, चलो मैं आपको बिलाल मस्जिद छोड़ के आता हूँ। यहाँ से ले गया और वहां उनको उतार दिया और कहा यह तुम्हारी मंजिल, सीधा वहां ले जाकर छोड़ देना। तो इसको भी ऐसा कहा जाएगा कि मैंने उनको बिलाल मस्जिद के रास्ते की हिदायत की। तो दो किस्में हिदायत की। अब एक जो सिरात मुस्तकीम है, अल्लाह जिस रास्ते को सीधा रास्ता फरमा रहे हैं वो है कुरान और सुन्नत का रास्ता। वो रास्ता है जो लेकर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ लाए। अब पहली किस्म जो हिदायत की है उस हिसाब से तो सबके लिए आम है ये हिदायत, ये कुरान और ये सुन्नत मौजूद है, जो देखना चाहे उसके लिए रास्ता मौजूद है। भाई ये है रास्ता सीधा, ये अल्लाह को राजी करने वाला रास्ता है, तुम देखते चले जाओ और चलते चले जाओ। इस हिसाब से तो सबके लिए एक चीज खुली हुई है, लेकिन अल्लाह जल्ला शानू उसको चला दे उस रास्ते पर, चलते चल हाथ, जैसे मैं किसी को अपने स्कूटर पर बिठा के ले गया, हाथ पकड़ के ले गया, इसी तरह से अल्लाह उस बंदे को चला दे, जैसे हाथ पकड़ के चला दे कि भाई ये इस पर चलता चला जा, आगे मोड़ आ रहा है उस मोड़ पर भी सीधा रास्ता, इस तरह से चलता चला जा, ये प्रॉब्लम आया तो इस प्रॉब्लम में सीधा रास्ता ये, चलता चला जाए यहां तक कि मौत तक, अल्लाह जल्ल शान उसको चलते चलाते चले जाए और वो बंदा जन्नत तक पहुंच जाए, इतने तक चलाते चले जाए, इसको भी हिदायत कहते हैं। तो यहां जो मांगा गया है वो ये दूसरी किस्म की जो हिदायत है कि अल्लाह हमें मंजिल तक पहुंचना है और उस पहुंचने के लिए जो सीधा रास्ता है पूरी मेरी जिंदगी के अंदर, जिंदगी में हर किस्म के मौके हर आदमी को पेश आते रहते हैं, तो हर मौके में जो सीधा रास्ता बनता हो उस पर या अल्लाह तू मुझे चला, मेरे बस में नहीं है कि मैं चल सकूं ऐसे खतरनाक माहौल में, मेरे बस में नहीं है, मैं अपने नफ्स और शैतान के वसवसों की वजह से धोखा खाया हुआ हूं और मैं नहीं चल सकता, मैं चलने जाऊंगा किसी तरफ से कोई रुकावट आएगी मैं रुक जाऊंगा, मैं बैठ जाऊंगा, मैं पीछे हट जाऊंगा, तो मेरे बस में नहीं है, इसलिए मैं बार बार हर नमाज में और नमाज के अलावा नमाज के पहले नमाज के बाद में ये मांगा जा रहा है कि अल्लाह हमें सीधे रास्ते पर चला दे। तो इस सूरत में जो मांगा गया ये दूसरे किस्म की हिदायत की बात है। तो इसलिए हम जब मांगे इस दुआ को कुरान, ये जब नमाज में पढ़ते हैं हदीना सरातल मुस्तकीम, तो उस वक्त ये तसव्वुर करें कि अल्लाह हमें सीधे रास्ते पर तो चला दे यहाँ तक कि हम मंजिल तक पहुंच जाए, इस तसव्वुर के साथ ये मांगे। और अपनी जो प्राइवेट दुआएं होती है अगर नहीं मांगते तो रोजाना की आदत बनाए प्राइवेट दुआ मांगने की, और उसके अंदर इस चीज को भी खास मांगे। हिदायत बहुत बड़ी दौलत है, सबसे बड़ी दौलत कह सकते हैं, हिदायत बहुत बड़ी दौलत है। इसलिए आप देखें कि कुरान करीम में किसी और जगह पर फरमाया अल्लाह यजतबी इलैहि मन यशा व यहदी इलैहि मन युनीब, कि ईमान के सिलसिले में तो अल्लाह जिसे चाहते हैं ईमान से नवाजते हैं, ईमान में अल्लाह जिसे चाहते हैं उसे ईमान से नवाजते हैं, लेकिन हिदायत में वयहदी इलैहि मन युनीब, जो अल्लाह से बार बार रुजू होता है, जो बार बार मांगता रहता है, अपने आप को अल्लाह की तरफ मुतवज्जे करता जाता है, अल्लाह उसको हिदायत देते हैं, यानी उसको पकड़कर चला देते हैं, फिर वो कैसे भी माहौल में दीन पर चलता चला जाता है और मंजिल तक पहुंच जाता है। तो इस सूरत के अंदर ये जो हिदायत की बात कही गई है वो इस हिदायत की बात कही गई है कि इस तरह से सीधे रास्ते पर आ जाए। और फिर इन आयतों की, ये तीन जो आखिरी आयतें हैं, इसकी एक और एतबार से भी लंबी तफसीर है, लेकिन मौका और वक्त हुआ चला है तो इसलिए मैं चाहता हूँ कि आइंदा भी दर्स के अंदर इन्हीं तीन आयतों की एक तफसीर, जो मौके महल के लिहाज से भी ज़रूरी है और हम लोगों के लिए सही रास्ता चुनना इसके लिए भी ज़रूरी है, कैसे माहौल में हम कौन सा रास्ता सही समझे और किस तरह से सही रास्ते पर चले, वो ज़रूरी है, जो इन्हीं आयतों में से हमें समझ में आ रहा है। इसलिए इस सूरत को पूरे कुरान का खुलासा कहा जाता है, और पूरे कुरान का जैसा कि फॉरवर्ड्स है, पूरे कुरान में जो कुछ है उसको इन आयतों के अंदर और इस सूरत के अंदर जिक्र कर दिया गया है। तो इंशाल्लाह अल्लाह ने चाहा इन तीन आयतों की एक दूसरी तफसीर बनती है, जो अल्लाह ने चाहा इंशाल्लाह अगले दर्स में बयान की जाएगी। और अब ये दर्स ख़त्म करने से पहले गुज़श्ता दर्स के बाद एक भाई का ये सवाल था, उस सवाल का जवाब भी दे दिया जाए। सवाल यह था कि रसूल, नबी और पैगंबर, ये तीन लफ्ज़ आम तौर से बोले और सुने जाते हैं, रसूल, नबी और पैगंबर,
तो ये तीन लफ्जों का मतलब क्या है और क्या ये तीनों एक ही चीज के लिए है या अलग अलग माने से है। तो उसका जवाब यह है कि नबी, लफ्ज नबी जो है वो भी अलग लफ्ज है, रसूल भी अलग लफ्ज है। लफ्ज नबी भी अरबी का शब्द है और रसूल भी अरबी का शब्द है। लफ्ज नबी का मतलब होता है खबर देने वाला और रसूल का मतलब होता है भेजा हुआ। जैसे मैं ये हाफिज साहब को भेजूँ कि फलाने जगह पर जाओ और वो चीज़ लेकर आ जाओ, तो हाफिज साहब को कहेंगे कि ये मेरा रसूल है वहां तक जाने और आने के लिए, भेजा हुआ जिसको कहते हैं। तो लफ्ज नबी का मतलब होता है खबर देने वाला और लफ्ज रसूल का मतलब होता है भेजा हुआ। अब शरीयत के अंदर नबी और रसूल किसको कहते हैं? नबी उस हस्ती को कहते हैं, उस इंसान को कहते हैं जिसको अल्लाह जल्ल शानहू ने अपनी तरफ से नबुवत के लिए चुन दिया हो। नबी पर कोई नई किताब नाजिल नहीं होती, अल्लाह की तरफ से वही जरूर आती है, वही आती है और हर हर मामले में अल्लाह की तरफ से रहबरी की जाती है। लेकिन उनको यह हुक्म होता है कि तुमसे पहले जो रसूल आए थे उन पर जो आसमानी किताब नाजिल हुई थी, उन पर जो शरीयत और जो लॉ नाजिल हुए थे, जो कॉन्स्टिट्यूशन उनको दिया गया था, उसी के मुताबिक तुम अपनी उम्मत को चलाओगे। नबी का यह हाल होता है। और जो रसूल होते हैं उनको भी अल्लाह की तरफ से भेजा जाता है, उनको भी नबूवत और नबूवत के साथ रिसालत से भी नवाजा जाता है। नबूवत में तो वही आई जाती है, रिसालत में भी वही आती है, लेकिन रिसालत में और रसूल होने में उन पर नई आसमानी किताब नाजिल की जाती है, नया कॉन्स्टिट्यूशन और नई शरीयत नाजिल की जाती है। और शरीयत नई में, हर शरीयत में कोई फर्क नहीं होता, जो उसूल होते हैं कि अल्लाह एक है और कयामत होने वाली है और रसूलों की बात मानना, सच बोलना, झूठ ना बोलना, जिनाखोरी ना करना, किसी पर जुल्म ना करना, वो सारी बातें तो कॉमन ही होती है। लेकिन उस माहौल और उस हालात के हिसाब से कुछ नए हुक्म होते हैं, उस इलाके के हिसाब से और कुछ हालात के हिसाब से कुछ नए हुक्म होते हैं, इसलिए नई किताब और नई शरीयत उतारी जाती है। तो जो रसूल होते हैं वो नबी भी होते हैं, लेकिन उन पर नई शरीयत आने की वजह से वो रसूल भी होते हैं। लेकिन जो नबी होते हैं वो सिर्फ नबी होते हैं, वो रसूल नहीं होते। उनको ये हुक्म होता है कि आप पिछली जो शरीयत थी उस शरीयत के हिसाब से, पिछले जो आसमानी किताब आई थी उसके हिसाब से उम्मत को आप गाइड करते चले जाए, चलाते चले जाइए। तो ये नबी और रसूल का फर्क है। अब लफ्ज़ पैगंबर फारसी जबान का लफ्ज है, उसका मतलब होता है पैगाम पहुंचाने वाले। अब नबी को भी कह सकते हैं, रसूल को भी कह सकते हैं। नबी भी अल्लाह का पैगाम उम्मत तक पहुंचाते हैं और रसूल भी अल्लाह का उम्मत तक पहुंचाते हैं अल्लाह का पैगाम। तो इसलिए लफ्ज़ पैगंबर नबी के लिए भी बोला जाता है, रसूल के लिए भी बोला जाता है, वो अलग लैंग्वेज का वर्ड है। वरना अरबी के हिसाब से नबी और रसूल में इतना सा फर्क है। और इसी को इंग्लिश में मैसेंजर कहते हैं, मैसेंजर दोनों के लिए बोला जाता है। जो मतलब मैसेंजर का है वही मतलब पैगंबर का है, इसलिए मैसेंजर इंग्लिश में जो बोला जाता है नबी के लिए भी मैसेंजर बोला जाता है, रसूल के लिए मैसेंजर बोला जाता है। वरना अरबी के हिसाब से नबी और रसूल में थोड़ा सा फर्क है कि नबी वो है जिन पर अल्लाह का हुक्म और वही उतरेगी, लेकिन नई शरीयत नई किताब नहीं होती। रसूल वो होते हैं जिनको नबुवत के साथ साथ नई किताब और नई शरीयत भी दी जाती है। और ये सवाल मौके से आ गया इसलिए कि ये इन तीन आयतों की जो तफसीर में आइंदा करने वाला हूँ, जिसका भी मैंने जिक्र किया, उसके समझने में इंशाल्लाह ये चीज आपको फायदा देगी जो अभी तफसीर की गई है। नबी रसूल, इसका जो फर्क बयान किया गया, इंशाल्लाह वो काम देगा। अल्लाह जल्ल शानहु हमें सही समझ और अमल की तौफीक नसीब फरमाए। सुभान अल्लाह व बिहम्दिही।